चंद्रो जलप्रपात झारखंड के हजारीबाग के कोनाडम में स्थित एक पर्यटक आकर्षण है, जो अपनी प्राकृतिक सुंदरता और शांत वातावरण के लिए जाना जाता है। नमस्कार दोस्तों, अभी हम लोग चंद्रो फॉल आए हैं अभी, और यहाँ पे दिखाते हैं यहाँ का व्यू। आप सब लोग भी यहाँ पे आइए और यहाँ का नज़ारा का आनंद लीजिए। चलिए चलते हैं झरने की तरफ। चलिए चलते हैं अब अंदर झरने की ओर। यहाँ पे हम लोग अपना बाइक को खड़ा कर चुके हैं, चलते हैं अब अंदर।